हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम वेंटिलेटर के बारे में थोड़ा बताने की कोशिश कर रहे हैं। और ये वेंटिलेटर इतना इम्पोर्टेंट मशीन है कि जिसे हम मरीज़ों को कितनी आसानी से ठीक करने की कोशिश करते हैं और इसे तैयार करने के लिए क्या क्या प्रोसेस होते हैं और उस प्रोसेस को हम बताने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, आप ये देख सकते हैं कि ये मैके का वेंटिलेटर है। इसके बारे में हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये वेंटिलेटर का कनेक्शन है। इसमें NABH के गाइडलाइंस के अनुसार, कलर कोडिंग के अनुसार वेंटिलेटर की ट्यूबिंग दी हुई है। आप देख सकते हैं ये सफ़ेद वाली ट्यूबिंग ऑक्सीजन की है और दूसरी ये ब्लैक वाली एयर की है और ये वैक्यूम का लगा हुआ है अलग से, जिससे हम लोग सक्शन का यूज करते हैं। और इसके ऊपर वाल्व लगे हुए हैं और इंडिकेट किया गया है कि इधर से ऑक्सीजन आ रही है। और हम पहले वेंटिलेटर को तैयार करने से पहले इस वाल्व को चेक कर लेते हैं कि ये ऑन है या ऑफ है। फिलहाल में दोस्तों अभी ये ऑन की कंडीशन में है और हमारा कनेक्शन यहाँ पे लगा हुआ है। इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि हमारे मशीन का पावर लगा है या नहीं है। यहाँ पे देखें दोस्तों, ये ऊपर से जो कनेक्शन लगा हुआ था वो दोनों कनेक्शन यहाँ पे आके मशीन के अंदर लगे हुए हैं। इसे आप देख सकते हैं, ये एयर फिल्टर है जो इसमें भी मॉइस्चर, जो भी ट्यूबिंग में मॉइस्चर बन के आता है वो मॉइस्चर इसके अंदर जो है एब्जॉर्ब और कलेक्ट हो जाता है और ये निकल जाता है यहाँ से। इसके बाद जो है कि इस वेंटिलेटर से इसमें एयर जाती है। जाने के बाद आप देखें कि इसमें ये इसका पावर कनेक्शन है। इसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जाके कनेक्ट किया गया है पावर और इसकी स्विच ऑन है। इसके बाद दोस्तों, वेंटिलेटर के स्क्रीन के जस्ट पीछे आप देख सकते हैं कि एक स्विच लगी हुई है। इस स्विच को हमें ऑन करना होता है और ये देख सकते हैं इस क्लिप को हम जो है कि इस साइड करेंगे और ये सिस्टम ऑन हो गया। और ऑन होने के बाद ये क्लिप जो है कवर हो जाएगी। इसमें इस प्रकार ऑन करने के बाद इस प्रकार की स्क्रीन दिखाई देगी और स्क्रीन दिखाई देने के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें लिखा हुआ है डू यू वांट टू स्टार्ट प्री यूज चेक। सो स्टार्ट करने के पहले हम इसे चेक करते हैं और चेक करने के लिए हमें एस का बटन क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मशीन चेक मोड पे आ जाएगी। प्री यूज चेक रनिंग। 2 टेस्ट पास करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है कनेक्ट द टेस्ट ट्यूब बिटवीन इंस्पायरेटरी आउटलेट एंड एक्सपायरेटरी आउटलेट। इसके बाद इसमें जो देख सकते हैं कि यहाँ पे इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी आउटलेट ऑप्शन दिया हुआ है। इसमें हम एक ट्यूब कनेक्ट करेंगे, जो ये ट्यूब यहाँ पे रखी होती है प्री यूज चेक करने के लिए। और ये देख सकते हैं एक एंड इसका इसमें कनेक्ट कर लेंगे और दूसरा एंड इसमें कनेक्ट कर लेंगे। सो आप देख सकते हैं ये कनेक्शन का पोजीशन ये रहेगा। और इसके बाद हम यहाँ पे ओके का बटन दबा देंगे और आप देख सकते हैं धीरे धीरे रनिंग की कंडीशन में सिस्टम चलने लगा है। इसमें कई सारे टेस्ट होते हैं। इस टेस्ट को पास करना अनिवार्य होता है, जिसमें आप देख सकते हैं कि तीन टेस्ट पास हो चुके हैं। इंटरनल टेस्ट, बैरोमीटर टेस्ट और गैस सप्लाई टेस्ट। इंटरनल लीकेज टेस्ट भी पास हो चुका। प्रेशर ट्रांसड्यूसर टेस्ट रनिंग में है। ये भी टेस्ट पास हुआ। धीरे धीरे सारे टेस्ट पास होते जाएंगे।
सेफ्टी वाल्व टेस्ट पे लगा हुआ है। पास हो गया सेफ्टी वाल्व टेस्ट। O2 सेल सेंसर टेस्ट पे इस समय रनिंग में है। ये भी पास हो गया। अब देख सकते हैं फ्लो ट्रांसड्यूसर टेस्ट रनिंग पे चल रहा है। अब दोस्तों बोल रहा है प्लीज़ अनप्लग पावर कार्ड। बैटरी स्विच टेस्ट के लिए बोल रहा है, तो हम बैटरी स्विच को ऑन ऑफ करेंगे। यस, आप देख सकते हैं ऑन ऑफ करने के बाद ये पास हो गया। और अभी सिस्टम बता रहा है कि कनेक्ट पेशेंट सर्किट एंड ब्लॉक वाई पीस। सो हम पेशेंट की सर्किट को कनेक्ट करेंगे और सर्किट को टेस्ट करेंगे। दोस्तों अब हम सर्किट को कनेक्ट कर लिए हैं। सर्किट को कनेक्ट करने के बाद उसका जो है कि वाई पीस जो है कि उसे ब्लॉक कर लिए हैं और ओके का बटन हम दबाएं। प्लीज़ क्लिक ओके बटन। यस, दिस इज रनिंग। अब बोला अनब्लॉक वाई पीस। फिर हमने वाई पीस को ओपन कर दिया है। ओपन करने के बाद फिर हम ओके करेंगे। डू यू विश टू कंपेंसेटेड फॉर कंप्रेसिबल वॉल्यूम। टेस्ट कर देंगे। टेस्ट करने के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों कि सारे टेस्ट पास हो चुके हैं। और आप शुरू से देख सकते हैं कि ये सारे टेस्ट पास हो चुके हैं। पास होने के बाद हम ओके का बटन दबाएंगे। फिर सिस्टम बोल रहा डू यू वांट टू डिलीट पेशेंट डाटा फ्रेम्स एंड इवेंट लॉग। हमें अगर सेव करना है तो हम उसे सेव करेंगे और नहीं सेव करना है तो नो का बटन दबाएंगे। अब आप देख सकते हैं स्क्रीन पे वेंटिलेटर की स्क्रीन पूर्ण रूप से वेंटिलेट करने के लिए रेडी हो गई है। इस स्क्रीन पे देख सकते हैं कि वॉल्यूम कंट्रोल मोड, पेशेंट एडमिट और स्टेटस, साथ में स्टार्ट का बटन है और NIV और इन्वेसिव वेंटिलेशन का भी ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। और यहाँ पे आज की डेट में सारे टेस्ट पास्ट दिखा रहा है। प्री यूज चेक टेस्ट पास्ट, पेशेंट सर्किट टेस्ट पास्ट। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 40% FiO2 और 8 जो है पीप रखा है। रिस्पायरेशन रेट 15 रखा हुआ है और टाइडल वॉल्यूम 500 रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बटन है स्टेटस। स्टेटस पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम स्क्रीन को ऐसे देख सकते हैं। इस पर देखेंगे कि जनरल सेटिंग में ये सारी चीज़ें आ रही है जिसे हम चेक करते हैं। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट टेस्ट हम लोगों का जो चेक होता है वो सबसे नीचे प्री यूज चेक और पेशेंट सर्किट टेस्ट, प्री यूज चेक और O2 प्रेशर और एयर प्रेशर। बाकी सब रूटीन टेस्ट में आ जाते हैं। इसलिए सबसे इम्पॉर्टेंट हमें ऑक्सीजन का प्रेशर और एयर का प्रेशर देखना बहुत ही अनिवार्य होता है, जो 4.5 4.4 के करीब है इस समय देख सकते हैं। इसके बाद सेकंड ऑप्शन O2 सेंसर है। उसको चेक करते हैं कि O2 सेंसर किस लेवल पे जो है कि है। और ये जो है कैलिब्रेशन जो हुआ है आज के डेट में कैलिब्रेशन दिखा रहा है। और इसके बाद एक्सपायरेटरी सर्किट को हम टेस्ट करते हैं। उसका जो है कि सब सिस्टम दिखा रहा है, सीरियल नंबर और डेट ऑफ फर्स्ट यूज और कितने टाइम्स जो है कि इसका यूज हो चुका है, वो सारा चीज़ें हैं। और इसमें बैटरी का टेस्ट देखते हैं, वो कितना मिनट बैटरी है। बाय द वे हमारी लाइट चली गई तो हमारा वेंटिलेटर कितने टाइम तक जो है कि वेंटिलेट करेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं 2 बैटरी लगी हुई हैं और इसमें टोटल 97 मिनट्स का बैकअप है। नंबर 1 स्लॉट में बैटरी 53 मिनट्स और सेकंड स्लॉट की 54 मिनट्स का बैकअप है। इंस्टॉल्ड ऑप्शन
में आप देख सकते हैं ये जो मशीन का इंस्टॉल सॉफ्टवेयर वर्जन है उसको जो है कि दिखाया गया है। प्री यूज चेक इसके बाद है, ये सारे टेस्ट पास हो गए हैं वो दिखा रहा है यहाँ पे स्क्रीन पे। और पेशेंट सर्किट टेस्ट जो हम देख सकते हैं यहाँ पे सारा टेस्ट किस वॉल्यूम किस जो है कि प्रेशर से ये टेस्ट पास हुआ है वो यहाँ पे मशीन शो कर रही है। इसके बाद दोस्तों क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप स्क्रीन देख सकते हैं वेंटिलेट करने के लिए बिल्कुल रेडी हो गई है। इसलिए हम अगली वीडियो वेंटिलेशन के बारे में बताएंगे। इसलिए दोस्तों आपसे अनुरोध है कि हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करते रहें। धन्यवाद।